बिग शाउट आउट टू माय ऋषभ फ्रेंड। तो भाई थैंक यू ऋषभ। तो भाई आज का फुल कॉन्ट्री ऋषभ की तरफ से 300 था। सो हेलो एवरीवन, वन सेकंड वेलकम बैक टू द चैनल एंड अनदर ब्लॉग। सो कैसे सभी लोग, आई होप सब बढ़िया होंगे, बढ़िया होना चाहिए। तो भाई वापस आ चुके हैं अपन लोग संडे राइड पे। एंड भाई आज कुछ स्पेशल होने वाला है, आई मीन इसके साथ आज भाई ड्यूक भी होने वाली है। एंड भाई दोनों का समझ रहे हो ना आप लोग। चलो भाई ये सरप्राइज आप लोग के लिए ना, आप लोग देख लो भाई क्या होने वाला आगे। इतना जान लो भाई आज तो बहुत भयानक सीन होने वाला है, मतलब एक्सट्रीम लेवल पे होने वाला भाई जो भी होगा। पहले ही सोच के रखा था भाई संडे कुछ बवाल करना है। एंड भाई अभी ब्लॉग्स लेट से ही आएंगे कुछ समय तक, और भाई वेट कर लो आप लोग। चलो भाई चलते पहले आविन भाई के पास एंड उसका ड्यूक उठाते हैं उधर से, आई मीन वो साथ में चलेगा। एंड उसके बाद निकलता है ब्लॉग शूट करने। तो चलो भाई डायरेक्ट आपको वहीं भी मिलता है। तो भाई सामने जो ड्यूक चल रही है भाई, इसका आज अपन लोग जा रहे हैं सलेंसर खुलवाने के लिए। यहाँ पे पता नहीं भाई कहाँ खुलवाएगा इसका। एंड भाई साथ में अपन भी खोल रहे हैं सलेंसर। एंड भाई दोनों भाई आज भगाएंगे रोड पे बहुत हेवी टाइप से, समझ रहे हो ना। तो आज का वीडियो भाई मिस मत करो, पूरा देखना। तो भाई आज खुलने वाला है जनरेशन 3 का ड्यूक 390 का भाई ये सलेंसर भाई। एंड आज देखेंगे इसका आवाज़ कैसा आता है भाई। तो ऑलमोस्ट भाई डोमिनार जितना ही मोटा है यहाँ पे, बट इधर पतला है थोड़ा सा। एंड देखते भाई दोनों बाइक का कॉम्बिनेशन आवाज़ कितना हैवी आने वाला है। तो भाई इसका तो अपन लोग खुद से खोल लेते हैं, तो इसका इतना इशू नहीं है भाई, इशू उसका है। एंड मेरा ज़्यादा भाई लोचा भी नहीं है इधर। तो चलो भाई खुद से खोलते हैं अपना, एंड उसका भी खोलते हैं। तो भाई भैया का कहना है कि ड्यूक का आवाज़ ज़्यादा करेगा। चलो हम लोग देखते रिजल्ट किसका ज़्यादा अच्छा होना है, देखते हैं भाई। कमेंट में आप लोग बताओ कि किसका आवाज़ ज़्यादा अच्छा आएगा। तो भाई आज फाइनली दोनों का एग्जॉस्ट खुल चुका है हम लोग के सामने। तो चलो भाई इसको स्टार्ट करके आपको दिखाते कैसा आवाज़ आने वाला है। तो पहले भाई ड्यूक का सुनते हैं, क्योंकि आप लोग इसका पहले सुन ही रखे हो कैसा है। एंड भाई ये देखो हल्का सा रहते भाई, हल्का है इसका। भाई बता रहा हूँ कान के पर्दे हिल जा रहे हैं। एंड भाई चलो इसको स्टार्ट करते हैं भाई। इसको जब रैप करते तब ज़्यादा आवाज़ आता है, वरना आवाज़ उसी का ज़्यादा है। पटाखे छोड़ रही है भाई। एंड चलो भाई अब राइड को कंटिन्यू करते हैं, आप लोग भाई एंजॉय करने इस राइड को। तो भाई स्टार्ट हो चुका है गेम।
तो भाई आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताना कि आपको किसका ज़्यादा मतलब आवाज़ जो है लाउड लगा। एंड भाई अभी अपन लोग रीनोड पहुंच चुके हैं एंड यहाँ पे भगाएंगे भाई अपनी बाइक को। एंड देखते भाई इधर क्या आवाज़ आने वाला है। भाई इस काके रोड में तो मज़ा आ गया ना। चलो भाई चलते हैं। चलो यार मेरे न्यूट्रल पे स्टार्ट होता है। तेरी तो भाई आप लोगों को कैसा लगा भाई जरूर बताना। भाई ये रॉकेट के जैसा भाई निकल जा रही तुरंत भाई, मौका भी नहीं दे रही मेरे को पीछा करने का जरा सा भी। भाई यू एक्सीलेटर रेट रहा है यार, आगे चल जा रहा बंदा। तो भाई इसीलिए से भाई पॉकेट रॉकेट बोलते हैं, ये तो पता है मेरे को। ये भाई इससे मतलब नो कॉम्पिटिशन है भाई, और वो भी जनरेशन 3 वाला तो बिल्कुल ही नहीं है। तो भाई चलो यहाँ पे थोड़ा रेस्ट लेते हैं, गाड़ी का इंजन को थोड़ा ठंडा होने देते हैं एंड उसके बाद चलते हैं यहाँ से। एंड यहाँ पे कुछ राइडर्स और है जो कि राइड पे जा रहा है, मेरे ख्याल से पता तो ही जा रहा होगा। एंड भाई लोग ने काफ़ी अच्छी बाइक को मॉडिफाई करके रखा है एंड एग्जॉस्ट भी काफ़ी अच्छा लगा रखा है।